अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं मोहम्मद डॉक्टर आरिफ हुसैन। मेरे इस यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से होंगे, बेहतर होंगे। दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे स्वर भंग, जो आवाज़ बैठ जाती है, आवाज़ नहीं निकल पाती है। ज़्यादातर ये शिकायत हम लोगों को उन लोगों में होता है जब हम लोग कभी तेज़ आवाज़ में बात कर लेते हैं या सर्द गर्म ठंडा वगैरह लग जाता है, या उनको ज़्यादा होती है जो भाषण देते हैं, तकरीर करते हैं, ज़्यादा बोलते हैं, या फिर उन गायकों को होता है जो अपनी बेहतरीन आवाज़ में गाते हैं, नात शरीफ पढ़ते हैं। तो उन लोगों में ये इस तरह की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। स्वर भंग, स्वर लोप हो जाना, आवाज़ें बैठ जाना, आवाज़ें खुलकर न निकलना। ये सब सारी परेशानियों को ठीक करने के लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक दवा है। उसमें से जो सबसे अच्छी दवा है, सबसे बेहतरीन दवा है, उस दवा का नाम है आर्जेंटम नाइटिक्रम। ये मेडिसिन उन लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर काम करते हैं जो वक्ता देते हैं, वक्ताओं को, या जो भाषण देते हैं, उन लोगों में बहुत अच्छा काम करती है। या फिर जो गाते हैं गायक या पढ़ते हैं, उन लोगों के लिए भी, या जो फिर नात शरीफ पढ़ते हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर आवाज़ नहीं खुल रही है, आवाज़ बैठ गई है, साए साए आवाज़ निकल रही है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है आर्जेंटम नाइटिक्रम। और इसके साथ एक और मेडिसिन अगर आप जोड़ दें, एरम ट्रिफाइलम, तो और अच्छा काम करता है। अगर कमज़ोरी हो, वीकनेस है, तो सेलेनियम भी इसके साथ जोड़ दे सकते हैं। नहीं तो केवल वही एक मेडिसिन या उसके साथ एरम ले ले तो ये परेशानी जो ठीक हो जाती है। अगर आर्जेंटम नाइट पोटेंसी की बात करें तो 2 ड्रॉप सुबह में, 2 ड्रॉप शाम को, केवल 3 से 7 दिन लें। और इसके साथ भी एरम ट्राइफलैम भी 2 ड्रॉप सुबह, 2 ड्रॉप शाम लें, केवल 7 दिन के अंदर पूरी समस्या खत्म हो जाएगी। अगर इसकी दूसरी मेडिसिन की बात कर ली जाए तो उस मेडिसिन का नाम है कास्टिकम। कास्टिकम केवल उन लोगों के लिए है जो अपनी सुरीली आवाज़ में गाते हैं, आवाज़ के लिए बहुत अच्छा काम करती है, गायकों के लिए। और फिर अगर ठंडी में परेशानी बढ़ जाए तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा काम करती है कास्टिकम। अगर इसकी पोटेंसी की बात कर ली जाए तो 200 पोटेंसी रहेगा, 4 ड्रॉप सुबह में, 4 ड्रॉप शाम को, केवल 1 से लेकर 7 दिन के भीतर ही ले, ठीक हो जाए तो बंद कर देना से, फिर जरूरत हो तो ले सकते हैं। इसकी जो तीसरी मेडिसिन है, जब ऐसा समस्या आता है कि शाम को किसी क्या होता है कि शाम को बहुत ज़्यादा स्वर भंग हो जाता है और कभी कभार खांसी भी आता है, तो अगर शाम को स्वर भंग अगर हमेशा बढ़ जाए या खांसी भी है तो 2 मेडिसिन लें,
उसको ठीक करने के लिए। उसकी जो दोनों मेडिसिन, जो पहली मेडिसिन है उस मेडिसिन का नाम है कार्बोवेज। कार्बोवेज अगर पोटेंसी की बात करें तो 200 डोज की बात करें, 4 ड्रॉप सुबह 4 ड्रॉप शाम, वही 1 से 7 दिन। इसके साथ दूसरी मेडिसिन है फास्फोरस। इसको भी अगर शाम को बढ़े, ये दोनों मेडिसिन जब शाम को स्वर भंग बढ़े, आवाज बैठ जाए, फुसफुस आवाज निकले, जोर लगाना पड़े, कभी कभी खांसी है तब दो, तो फास्फोरस भी 200 में 4 ड्रॉप सुबह 4 ड्रॉप शाम। पोटेंसी की बात करें तो वही 200। एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब ये परेशानी सुबह में ज्यादा बढ़ जाती है, स्वर भंग की जो समस्या है ये सुबह में बढ़ जाती है। जैसे जैसे दिन चढ़ता है, कुछ खाते पीते हैं, चाय वगैरह जो कुछ भी लेते हैं, तो इसमें आराम मिलने लगता है। तो जब सुबह में बढ़ जाए तो उसकी भी 2 मेडिसिन है उसको ठीक करने के लिए। पहली मेडिसिन है इसकी सल्फर और दूसरी मेडिसिन है कॉस्टिकम। तो सल्फर को क्या करेंगे, इसको भी 1 से लेकर 7 दिन, वही पोटेंसी की बात करें तो 200 डोज की बात करें तो 4 ड्रॉप सुबह में 4 ड्रॉप शाम को, वही 1 से लेकर 7 दिन। ठीक हो जाए तो बंद कर दें। इसके साथ कॉस्टिकम भी दें, वही पोटेंसी रहेगा 200 1 से 7 दिन, 4 ड्रॉप सुबह 4 ड्रॉप शाम, 1 से 7 दिन। ठीक हो जाए तो बंद कर दें। और एक वक्त ऐसा भी आता है कि विदाउट, बगैर किसी वजह के, न शोर न चिल्लाना या इस तरह से वजह से भी आवाज बैठ जाती है, कभी कभार फुसफुस आवाज निकलती है, जोर लगाना पड़ता है। तो जब फुसफुस आवाज निकलती है, जोर लगाना पड़ता है, तो उसको ठीक करने की जो मेडिसिन है उस मेडिसिन का नाम है जलसेमियम सेम्ब्रा। अगर इसकी पोटेंसी की बात करें तो इसको भी 200 ले लें। डोज की बात करें 4 ड्रॉप सुबह 4 ड्रॉप शाम, इस तरह ले लें। अगर ये सारी परेशानियां हैं, अगर आप देखें कि इस तरह की परेशानी है, तो इस तरह से आप जैसे जैसे परेशानी है उस तरह से सारे मेडिसिन न लें, उस तरह से लें जिस तरह की दिक्कतें हैं। आप देखें कि आपको 1 से लेकर 3 दिन 7 दिन में पूरा ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह।